हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका ब्लूमबर्ड चैनल में। इस पौधे को डाइफेनबेनिया कहा जाता है और हिंदी में डेबकेनिया पिंकी कहा जाता है। इस पौधे के बारे में यही पहचान है कि पत्तियां बड़ी हरे रंग की होती हैं और हल्के या पीले धब्बे होते हैं। यह सजावटी पौधा है जो घर या ऑफिस की शोभा बढ़ाने के लिए लगाया जाता है। फायदे इसके यह हैं कि यह एयर प्योरीफायर और हवा में हानिकारक तत्वों को हटाने में मदद करता है। इस पौधे को लेकर एक सावधानी भी रखनी है, यह है कि इसका रस विषैला होता है। हाथ में लगने के बाद आंखों को छू लिया जाए तो जलन हो सकता है। खासकर बच्चे और पालतू जानवरों से दूर रखें। इसकी देखभाल के बारे में बताऊँ आपको तो इसे अप्रत्यक्ष धूप इनडायरेक्ट सनलाइट में रखें। मिट्टी को नमीदार रखें।